हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को एक कंपैरिजन दिखाने वाला हूं। जब मेरी कार न्यू थी, टाटा अल्ट्रोज की नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन है ये 2020 में मुझे नवंबर में डिलीवर हुई थी एंड कुछ 14 महीने करीब हो चुके मेरी कार को अब। तो मैंने जब न्यू कार इसको खरीदी थी तब इसका कैबिन नॉइस कितना था, सेम मोबाइल से जिस मोबाइल से मैंने साउंड मीटर यूज किया था वही सेम मोबाइल से मैं फिर से साउंड मीटर अब यूज करूंगा 14 महीने बाद कि कितना नॉइज इंक्रीज हुआ है इंजन का कैबिन के अंदर। तो वो चीज अपन चेक करेंगे आज के इस वीडियो में। तो पहले मैं आपको जब कार नहीं थी, 1-2 महीने कार को हुए थे, तब कितना नॉइस था इंजन का कैबिन के अंदर, वो मैं आपको पहले दिखा देता हूँ वीडियो। वो एक्चुअली यूट्यूब में था ऑलरेडी मेरे, तो वहीं से मैं इस क्लिप को उठा रहा हूँ एंड उसके बाद अपन कंपेयर करेंगे अब 14 महीने बाद कितना नॉइज आ रहा है इंजन के अंदर। थर्ड सर्विस हो चुकी है, 12,000 किलोमीटर चल चुकी है मेरी कार। तो पहले देखते हैं वो वाले क्लिप। Before starting, I just want you all to subscribe my channel and after subscribing please press the bell icon। तो आप जाके जल्दी से सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, नीचे रेड बटन में क्लिक करिए सब्सक्राइब बटन में एंड उसके बाद बेल आइकन भी जरूर दबाइए। क्या आपने सब्सक्राइब किया? जल्दी से करिए सब्सक्राइब। सो अपन कार के अंदर जाएंगे, देन विल गोना चेक द एनवीएस लेवल ऑफ टाटा अल्ट्रोज फर्स्ट। ओके, पेट्रोल है मेरी कार। ओके, सो चलते हैं अपन कार के अंदर। तो आपको मैं दिखा देता हूँ पहले अंदर का एनवीएस लेवल कितना है। ओके, आप देख सकते हैं 1920 जितना आ रहा था पहले। ठीक है, तो अब मैं दिखाता हूं इसका इंजन नॉइस। ओके, इंजन नॉइस कितना है, स्टार्ट करते हैं अपन कार को। आप देख सकते हैं मेरी कार का आरपीएम 700 पे है मेरे कार का आरपीएम। अब मैं आपको इसका एनवीएस लेवल दिखाता हूं। आप देख सकते हैं एवरेज 33, 34, 35। ओके, एक बार और देख लीजिए। एक्चुअली अल्ट्रोज में ज्यादा नॉइस क्यों आ रही है? क्योंकि इसके फ्यूल पंप की आवाज आती है पीछे, जब भी आप अपनी कार स्टार्ट करते हैं चू करके आती है, चू करके कंटिन्यू ये बजते रहती है, उसके कारण थोड़ा सा ज्यादा दिखा रहा है। तो पहले आप देख लीजिए, एक्चुअली पूरे विंडोज क्लोज्ड है। ठीक है, तो ये न्यू क्लिप है 14 महीने के बाद कितना नॉइज आता है। तो पहले कैबिन के अंदर आप नॉइज देख लीजिए कितना आ रहा है। सब चीज ऑफ है कार का एंड विंडोज भी बंद है। इसको रीसेट कर देते हैं। एवरेज 19.5 से 20 ले लेते हैं। ठीक है, तो अब कार स्टार्ट करके चेक करते हैं कितना आ रहा है। इसको न्यूट्रल कर देते हैं। एक्चुअली अभी आरपीएम चढ़ा हुआ है, ये डाउन आ जाएगा उसके बाद अपन देखते हैं। अब देख सकते हैं आप आरपीएम कितना आ गया है, 1000 के नीचे आ चुका है, इंजन वार्म अप हो चुका है। एक्चुअली जो फ्यूल लिड की आवाज आती है वो उसके कारण भी थोड़ा नॉइज आता है, आप सुन सकते हैं अगर ईयरफोन लगाए होंगे तो। इसके ऑन होने की आवाज है। अब इसको रीसेट करते हैं एंड चेक करते हैं कितना एनवीएस लेवल है। सो एज यू कैन सी ये फ्लक्चुएट हो रहा है
एवरेज 30 मतलब 38.5 मिनिमम गया है। पुराने में जो गया था वो 35 था, बट उसमें आप देखे होंगे जब कार पूरी बंद थी एंड विंडोज भी ऑफ थे तो उसमें थोड़ा और नॉइस कम था। बट इस बार एवरेज 19.5 से 20 आया था साइलेंट में, तो उस कारण भी 2-3 मान लीजिए, तो 2-3 dB का डिफरेंस आया है 14 महीने यूज करने के बाद कार को। एंड इतनी किलोमीटर चल चुकी है मेरी कार, 12138 किलोमीटर, देख सकते हैं आप। अब अगर रेफ करूं मैं 2000, 46.8, 49 ऐसे कुछ आ रहा है। सो गाइस, ये था इसका इंजन नॉइस आफ्टर 14 मंथ्स ऑफ यूज। नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन है ये, ठीक है। एंड 14 महीने हो चुके हैं इस कार को। एंड जब मैंने वो जो पुरानी क्लिप आपने देखी हो 2-3 महीने यूज करने के बाद, कुछ 4-5 हज़ार किलोमीटर चलने के बाद बनाई थी, तो आप देख सकते हैं इतना नॉइज में इंक्रीज है 2 से 3 dB के कारण। 2 से 3 dB का बस इंक्रीज है। तो गाइस यहीं एंड करते हैं इस व्लॉग को। मे बी आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो, कंपैरिजन वीडियो अच्छा लगा हो। कहीं ना कहीं इस चीज का जो है कंपैरिजन में मतलब चाहता ही था कि ऐसा बनाऊं कि आप लोग भी देख पाएं कि क्या 1 साल बाद कैसा इंजन नॉइज रहता है। तो ऐसा कोई ज्यादा कुछ बड़ा नहीं है, कुछ भी नहीं है। मुझे तो फील नहीं होता सुनने में। ये थोड़ा साउंड मीटर क्या है, साउंड मीटर एकदम परफेक्ट चेक कर सकते हैं साउंड मीटर में, इसलिए मैंने सेम फोन यूज किया जो उस टाइम मैंने किया था। तो आपको थोड़ा डाउट भी अगर रहा होगा कि दूसरा फोन यूज करके ऐसा इसमें ज्यादा है कम है, तो ऐसा नहीं, सेम फोन यूज किया मैंने एंड सेम ऐप है। सो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाइएगा। बाय।